स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा और रोगी के रोग निवारण का मूल उद्देश्य यही है कि हम आयुर्वेदिक तंत्र में जो हमें विधियां ज्ञात हैं उनसे निरंतर अपने समाज को, परिवार को लाभान्वित करते रहें। ऐसा ही हम कार्यक्रम चला रहे हैं। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप इससे लाभान्वित हो रहे होंगे। हम एक गृह वाटिका बनाकर इन सबको लाएं और उसमें हम आपका सहयोग करेंगे। आपको उसके लिए उचित ट्रेनिंग भी देंगे जिससे कि आप उनको सही रूप में प्रयोग करें और लाभ उठाएं। ऐसा एक पौधा जिसे हम आज ले रहे हैं वह है वासा, बांसा, वसाका या एडेटोडा वैसिका। सफ़ेद बांसा के नाम से यह पौधा हिमालयन के फुटहिल एरिया में यानी हिमालय की निचली श्रृंखलाओं में स्वतंत्र रूप से बहुतायत में पाया जाता है। विदेशी कंपनियों ने इसके एक्सट्रैक्ट निकाल करके इसका प्रयोग अपने कास हर यानी खांसी को दूर करने वाले शरबतों में किया है, परंतु यदि हम ताज़ी मात्रा में इसका प्रयोग करेंगे तो उसका हमें परिणाम ही अद्भुत मिलेगा। बांसा के पत्तों का, जड़ का, तने का, फूल का सभी प्रयोग किया जाता है। होली के समय इसके पुष्प पुष्पित होते हैं तथा बहुत से स्थानों पर जहाँ होली पूजन करते हैं वहाँ इसके पुष्पों को भी चढ़ाया जाता है। एक बड़ा महत्वपूर्ण प्रयोग जो आप निरंतर कर सकते हैं, यदि खांसी लंबे समय से हो तो आपको ध्यान होगा किसी समय पहले ग्लाइकोडीन के नाम से बहुत सी दवाएं मिलती थी। उसमें जो ग्लिसराइजा है अर्थात जो बांसे का इंग्लिश नाम है उसको बहुत मात्रा में प्रयोग किया जाता था और उसको अभी भी कर रहे हैं। ब्रोमहेक्सिन नाम का जो कंपाउंड है इसके अंदर वह कास को, खांसी को दूर करने में सहयोगी है। अगर आपको घरेलू प्रयोग करना हो तो 8-10 पत्ते लेकर के उनको लगभग 8 गुना पानी में पका लें। जब वह चौथाई बच जाए तो उसमें 1 चम्मच शहद मिला लें और इस प्रयोग को प्रातः सायं गरम गरम अवस्था में करें तो आप देखेंगे कि आपका खांसी दूर होती है तथा खांसी में यदि बलगम के साथ खून भी आ रहा है तब भी यह उसके निवारण में उपयोगी है। एक अन्य प्रयोग में वासा की जड़ का इस्तेमाल होता है। उसको काट करके और उसके छोटे छोटे टुकड़े बना लें। इन्हें पानी में पकाकर यदि हम निरंतर 2-4 काली मिर्च भी उसमें डाल सकते हैं और निरंतर मधु के साथ प्रयोग करें तो शीतकाल जन्य खांसी ठीक होती है और साथ साथ उसके दुष्प्रभाव से हम बचे रहते हैं। जब खांसी के साथ बुखार हो तो उस समय भी हम इसके बांसे के पत्तों का प्रयोग पका करके कर सकते हैं। उस अवस्था में अगर 10 ग्राम पत्ते लिए हैं तो 10 ग्राम गिलोय और लगभग 2-2.5 ग्राम की मात्रा में पिपली, पाइपर लॉन्गम जिसकी लता होती है, और उसका प्रयोग भी हम कर सकते हैं। इससे हमें जो सीजनल बुखार हैं, जो मौसम बदलते समय ज्वर आदि आ जाते हैं, उसमें लाभ मिलेगा। पाचन तंत्र ठीक रहेगा तथा एक विशेष बात यह है कि यह तीनों दोषों के विकारों वात पित्त कफ में लाभदायक है। अर्थात इसको वर्ष भर और विभिन्न अवस्थाओं में ज्वर की, खांसी की तथा फेफड़ों से खून आने की अवस्था में एवं मूत्र मार्ग द्वारा यदि रक्तस्राव हो रहा है, रक्त का बह रहा है,
तो उस अवस्था में भी इसका प्रयोग किया जा सकता है। एक विशेष प्रयोग उन अवस्थाओं में है जब लोगों को क्षय रोग हो जाता है, तो उस समय हम बांसे का प्रयोग निरंतर कर सकते हैं। अवलेह बनाकर, काढ़ा बनाकर या इसके सार की घनसत्व की गोली बनाकर 1 से 2 ग्राम की मात्रा में नित्य मधु से, गर्म जल से या दूध से हम प्रयोग कर सकते हैं। एक बहुत सामान्य प्रयोग है जिसे हर कोई कर सकता है, वासावलेह। इसमें जितनी मात्रा में आपने बांसे का क्वाथ लिया है उससे उसी समान मात्रा में खांड ले लें और साथ में सौंठ, काली मिर्च और पिपली तीनों का समान भाग चूर्ण बनाकर उसकी चौथाई मात्रा में डालकर इसको सुरक्षित पात्रों में रख लें तथा दूध के साथ या गर्म पानी से इसको प्रातः सुबह शाम लेने से खांसी दूर होती है, अम्ल पित्त दूर होता है तथा जो पाचन संस्थान के रोग हैं उनमें भी लाभ मिलता है। जैसा कि हमने देखा, सफ़ेद वासा प्रकृति ने हमें काफ़ी मात्रा में प्रदान किया है। इसके अतिरिक्त काला बांसा भी, जिसका कि प्रयोग हम काली खांसी या बच्चों को जो हुपिंग कफ हो जाता है उसमें करते हैं, वह भी इसी परिवार का पौधा है। उसका प्रयोग हम बांसे की तरह कर सकते हैं तथा इस अवस्था में बांसा का तो लाभ मिलेगा, परंतु यदि वो दूसरा काला बांसा मिल जाए तो उसको जलाकर उसकी भस्म बना लें और उसको शहद के साथ चटाने से जो छोटे बच्चों में काली खांसी की अवस्था हो जाती है, अर्थात खांसते खांसते बच्चे को उल्टी होने लगती है और उसको सांस लेने में भी दिक्कत होती है, उस अवस्था में हम इसी के परिवार के अन्य सदस्य काले बांसे का प्रयोग भी कर सकते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि बांसे का मुख्य प्रयोग विभिन्न प्रकार के कास अथवा जीर्ण कास, अभी मौसम जन्य ऋतु परिवर्तन के खांसी और रक्तस्राव में प्रमुख रूप से किया जाता है और यह निश्चित रूप से लाभ करता है, इसमें रत्ती भी संदेह नहीं। इसका लाभ उठाएं और स्वस्थ रहें, दूसरों को स्वस्थ बनाएं और निरंतर इन प्रकृति माता की प्रदत्त खजाने का उपयोग करते रहें। इससे आपका आर्थिक लाभ भी होगा, साथ साथ सामाजिक लाभ होगा, क्योंकि जब आप अपनी वाटिका में लगाएंगे तो एक पर्यावरण में भी विभिन्न हरित वनस्पति होने से ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ेगी, आप स्वच्छ रह सकेंगे और इस तरह से आप निश्चित रूप से इनसे लाभान्वित होंगे।